अस्सलामुअलैकुम। ग्रेस एंड कर्टेसी की एक्सरसाइज स्नीजिंग। इसमें हम मटेरियल यूज़ करेंगे एक रुमाल या कोई भी टिश्यू। ये ग्रुप एक्सरसाइज होती है। इसमें हम बच्चे को मैनर्स सिखाते हैं कि सबके साथ और सबके बीच में किस तरह से आपने अपने आप का ख्याल रखना है और पेश आना है सबके साथ। इस एक्सरसाइज के ज़रिए हम यही बच्चे को कंट्रोल करना सिखाते हैं कि किसी के ऊपर आपने ना छींकना है, ना आपने खांसी आए तो किसी की तरफ मुंह करके खांसना है। अपने माउथ को और फेस को या नोज को इस तरह से कवर करना है कि किसी और तक आपके जर्म्स ट्रांसफ़र ना हो। इस एक्सरसाइज के ज़रिए हम एज अ मुस्लिम अपने बच्चों को सिखाते हैं स्कूल्स में कि जब किसी बच्चे को खांसी आती है या छींक आती है तो वो फ़ौरन ही बोले अल्हम्दुलिल्लाह, और सुनने वाला फ़ौरन ही बोले या रहमकल्ला। ये मैनर हम बच्चे को बहुत ही आसानी से 2.5 साल की उम्र में खेल ही खेल में स्कूल में सिखा देते हैं। ये ग्रुप प्रेजेंटेशन होती है, चाहे टीचर इसको फ्लोर पर प्रेजेंट करे बच्चों के साथ या टेबल पर प्रेजेंटेशन दे बच्चों को। अब ये जो आपको टेडी बियर और ये सब नज़र आ रहे हैं, ये सिर्फ ये खेलने वाली कोई प्रेजेंटेशन नहीं है। ये मैंने सिर्फ आपको ये समझाने के लिए कि ये एज अ चाइल्ड ये मैंने इन सब चीज़ों को रखा है कि ग्रुप प्रेजेंटेशन थोड़ी सी शो हो जाए। अच्छा, अब इस प्रेजेंटेशन में हम बीच में सेंटर में या तो एक बास्केट जिसके अंदर बहुत सारे हैंडकरचीफ यानी कि रुमाल जो होते हैं वो आप रख के ले आएंगे बच्चों को प्रेजेंट करके दिखाने के लिए, या इसकी जगह एक टिश्यू पेपर बॉक्स जो हम सेंटर ऑफ द टेबल रखेंगे। फिर हम सब बच्चों को इनवाइट करेंगे कि लाइक टू डू दिस एक्सरसाइज विद मी। ओके, नाउ स्टार्ट। One by one, take out only one tissue paper. Okay. Now, watch me carefully what I am doing. Okay. Okay. Hold it properly. When you sneeze and when you cough, जब आपको खांसी आएगी और आपको छींक आने लगेगी तो आपने क्या करना है, जल्दी से इस टिश्यू पेपर को यूज करना है। ये टिश्यू पेपर हमेशा आपकी पॉकेट में फोल्ड करके आप रखेंगे, ठीक है, लाइक दिस। नाउ व्हेन यू फील कि आपको छींक आने लगी, आप जब ऐसा महसूस करेंगे आपको छींक आने लगी, आपने क्या करना है, लुक एट मी। तो आपने अपना टिश्यू पेपर अपनी नोज पे रखना है, ठीक है, नोज को यूं करके, ठीक है। जब आपको खांसी आएगी यानी कि कफिंग होगी तो आपने क्या करना है, ये टिश्यू पेपर आपने अपना माउथ पे रखना है, ठीक। अब नेक्स्ट एक बात और, जब भी आपको खांसी आएगी या छींक आएगी तो आपने, अगर आपके सामने कोई बैठा है तो आपने अपना जो फेस का रुख है यानी कि डायरेक्शन, उसको आपने इस साइड पे कन्वर्ट कर लेनी है जिधर कोई नहीं बैठा। अगर इस साइड पे भी आपके कोई बैठा है, इस साइड पे भी आपके कोई बैठा है तो फिर, और सामने भी कोई बैठा है तो आपने अपना माउथ या नोज, फेस की डायरेक्शन कहाँ करनी है, नीचे की तरफ, ठीक है। और अगर आपके इस साइड पे कोई बैठा है लेफ्ट साइड पे तो फिर आपने कहाँ मुंह करना है, राइट साइड पे। राइट साइड पे कोई है तो आपने लेफ्ट साइड पे मुंह करना, ठीक है। और फ्रंट पे तो आपने नीचे, ओके। और अगर आपके फ्रंट पे कोई नहीं है और राइट साइड पे और लेफ्ट साइड पे कोई है तो आपने क्या करना है, सामने की तरफ आराम से टिश्यू पेपर रख के और उसमें छींक मारनी है, ठीक है। और अगर
आपके पास फॉर एग्जाम्पल टिश्यू पेपर नहीं है या रुमाल, जो हमारे कपड़े का होता है रुमाल, वो नहीं है, तो आपने क्या करना है, आपने अपने हैंड्स यूज करने, सेम इसी प्रोसीजर के साथ, लाइक दिस, अच्छी ओके। और अगर कोई सामने बैठा है और राइट और लेफ्ट पे भी आपके कोई है, तो आपने क्या करना है, अपना माउथ या फेस नीचे करके करना है, ओके। और फिर आपने अपने हैंड वॉश करने हैं या जाके टिश्यू पेपर या रुमाल तलाश करना है कि कहाँ रखा है, आपके ड्रॉर में रखा है या आपके बैग में है, स्कूल में अगर आप हैं तो फिर आपने अपने हैंड उसके साथ साफ करने, ओके। और एक तरीका ये है कि हमने जो कोविड में सीखा था कि अगर आपके हैंड्स भी डर्टी ना हो तो आपने क्या करना है, आपने अपनी एल्बो यूज करनी है, ठीक है। आपको पता है कि आपके बैग में, आपके पास या आपके पर्स में या आपकी पॉकेट में टिश्यू पेपर या हैंकरचीफ, रुमाल जिसको कहते हैं, वो नहीं है, तो फिर आपने क्या करना है, आपने यूं करके अपनी एल्बो का यूज करना है, ओके। और जब खांसना है, जब भी ऐसे ताकि जो भी जरासीम है, जितने भी जर्म्स है, वो दूसरे बंदे तक ट्रांसफर ना हो, ओके। ये एक्सरसाइज हम बच्चे को घर में माँ बाप पेरेंट्स जो है वो एज अ मैनर्स के तौर पे हम सिखाते हैं, लेकिन जब टीचर क्लास में सिखाएगी तो वो ग्रुप प्रेजेंटेशन ही देगी सारे बच्चों को, और बच्चों को बहुत अच्छा लगता है ये एक्सरसाइज, क्योंकि ग्रुप प्रेजेंटेशन होती है तो सब बच्चे अपने अपने लिहाज से अब सीख रहे होते हैं, ओके। वाइंड अप।